ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਰਦਾਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ IAS ਉਹ ਪਟਿਆਲੇ ਤੋਂ ਚੱਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸਮਾਗਮ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ ਅਥਾਹ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ ਰਾਜਰ ਜੀ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਉਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਕਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ 15-20 ਮਿੰਟ ਲੇਟ ਹੋਇਆ ਸਾਡਾ ਸਮਾਗਮ ਪਰ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਇੱਕ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸਮਾਗਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦਿਵਸ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਓਜ਼ੋਨ ਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜੇ ਕੋਈ ਸਾਇੰਸ ਦਾ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿ ਓਜ਼ੋਨ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਜਿਹੜੀ ਸੂਰਜ ਦੀਆਂ ਜੋ ਵੈਂਗਣੀ ਕਿਰਨਾਂ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਮੜੀ ਲਈ ਹਾਨੀਕਾਰਕ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪਰਤ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਕੁਝ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਕਰਕੇ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਛੇਕ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ ਜਿਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਝਾਂਡੇ ਦੇ ਰੋਗ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਨ ਇਸਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸਨੂੰ ਕਾਬੂ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਮੁਹਿੰਮ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਸੁਰੱਖਿਆ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸੋ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਬੱਚੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਜ਼ੋਨ ਪਰਤ ਦੇ ਨੁਕਸਾਨਾਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਕਲੀਅਰ ਆਕਸੀਜਨ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ O2 ਓਜ਼ੋਨ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ O3 ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ 3 ਆਕਸੀਜਨ ਦੇ ਜੇ ਐਟਮ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਓਜ਼ੋਨ ਬਣਦੀ ਆ ਆਕਸੀਜਨ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਹੇਵੰਦ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਆਧਾਰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਆਕਸੀਜਨ ਜੇ ਆਕਸੀਜਨ ਇੰਨੀ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਹੈ ਤਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਐਟਮ ਆਕਸੀਜਨ ਦਾ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇ ਮੋਲੀਕੂਲ ਨਾਲ ਜੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਹਾਰਮਫੁਲ ਕਿਉਂ ਆ ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਇਸ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਐਟਮ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ ਟੋਟਲ ਪ੍ਰਿਓਡਿਕ ਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 112 ਦੇ ਕਰੀਬ ਐਲੀਮੈਂਟ ਨੇ 112 ਐਲੀਮੈਂਟ ਦੇ 112 ਐਟਮ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਐਟਮਸ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਅੱਗੇ ਮੋਲੀਕੂਲ ਬਣਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਕਸੀਜਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ O2 ਇਜ਼ ਅ ਮੋਲੀਕਿਊਲ O ਇਜ਼ ਅ ਐਟਮ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ N ਇਜ਼ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ N2 ਇਜ਼ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਗੈਸ H ਇਜ਼ ਹਾਈਡ੍ਰੋਜਨ H2 ਇਜ਼ ਹਾਈਡ੍ਰੋਜਨ ਗੈਸ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮੋਲੀਕੁਲਰ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਈ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਿਦਵਾਨ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ 5 ਮਿੰਟ ਹੋਰ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੂਬਰੂ ਹੋਵਾਂਗੇ ਧੰਨਵਾਦ
8 गुरु साहिबान दी चरण छो प्राप्त अते दूजे गुरु साहिबान दी करम भूमि खडूर साहब विखे असी वातावरण कैलेंडर जेड़ा उसे वक्त शुरू किया सी उसका 20वां समागम है अपना माण महसूस करते हैं। पिछले साल मार्च के जो वातावरण कैलेंडर असी लागू किया उस वक्त जल दिवस असी इस पवित्र स्थान तो ही शुरू करके आशीर्वाद लेके सारे पंजाब निकले सी। साडा यह 20वां समागम असी माण नाल कह सकते हैं कि साडे सारे 20 समागम बहुत सफल रहे। बहुत वड्डे उगे विद्वान साढ़े कोल इन्हां समागमां दे विच पहुंचे। असी आम आवाम दे नाल किसानां दे नाल विद्यार्थियों दे नाल ते होर जिन्हें स्टेक होल्डर सी उन्हां दे नाल इस वातावरण कैलेंडर के जरिए संवाद रचाया। साडे कोले वड्डे वड्डे सुझाव भी आए सानू जिते साडे नुक्स सी उह भी दसे गए। असी उन्हां नूं सुधारन की कोशिश की सुझावों नूं लागू करन की कोशिश की। सो अज खडूर साहब की इस धरती ते ओजोन परत सुरक्षा दिवस जिहड़ा 2016 का असी मनाउण इत्थे पहुंचे हाँ। समागम शुरू करन तो पहला उस वाहिगुरु का आशीर्वाद लैण दे लई मैं बेनती करदा खडूर साहब कॉलेज के विद्यार्थियों कि वह शब्द गायण के नाल अज का यह समागम शुरू कर। विद्यार्थी खडूर साहब शुरू करन दे लई प्रेसिडियम दे विच मैं गुजारिश करदा साडे चेयरमैन साहब नूं बाबा सिवा सिंह जी नूं श्री जे एस कमित्रा जी नूं डॉक्टर दविंदर मेहता जी नूं प्रिंसीपल साहब नूं प्रोफेसर बाबा सिंह जी नूं ते साडे चीफ इंजीनियर मजीठिया साहब नूं कि होर स्टेज ते सुशोभित होण। इस धरती
और श्री गुरु अंगद देव जी को समर्पित इस कॉलेज दे विच अज का सी ए ओजोन परत सुरक्षा दिवस मनाउण जा रहे हैं। आशीर्वाद असी बाबा सेवा सिंह जी तो लिया सी, जेडे सचमुच लंबे समय तो कुदरत दी कैनात दी ते मनुखता दी सेवा करते आ रहे ने। राष्ट्रीय फिकर ने इन्हां दीआं सेवावां नूं मुख रखते हुए भारत सरकार ने इन्हां नूं व्यक्तिगत गुणा करके पद्म श्री दे नाल सम्मानित किया सी। पद्म श्री जिथे भारत का वड्डा सम्मान है उत्थे बाबा जी दीआं जिहड़ियां मनुखता प्रति सेवावां ने ओह भी अपने आप दे विच एक मूँह बोल दी तस्वीर ने। इस वेले बाबा जी का जिहड़ा ट्रस्ट है वह अठ विद्यक संस्थावां खडूर साहब के इस खेत्र दे विच जिहनूं एबसोल्यूटली रूरल खेत्र कहा जा सकता है, पेंडू खेत्र कहा जा सकता, उत्थे चला रहे हैं। जिहड़े गुरद्वारा साहिबान ने समाप्त ने उन्हां दी सेवा संभाल का जिहड़ा माण है या सेवा का जिहड़ा माण कई ज़्यादा पैदा वो बाबा जी नूं प्राप्त है। और इस तों इलावा पंजाब तो बाहर दिल्ली दे विच, राजस्थान दे विच, हरियाणा दे विच, मध्य प्रदेश दे विच भी बाबा जी का जिहड़ा कम है कार सेवा का वातावरण की सांभ संभाल का उहदा उदाहरण मेरा ख्याल है पंजाब दे विच इन्हां तों उत्ते कोई नहीं है। हुण तां तकरीबन 3.5 लाख दरख्त बाबा जी जिहड़े ने इत्थे लगा चुके ने पंजाब दे विच, पंजाब तो बाहर। और हुण इन्हां दा इक्को एक एम है कि मैं घर घर पहुँच करा ते हरेक घर दे विच एक जिहड़ा दरख्त है वह लगा के मैं उस परिवार दीआं जिहड़ियां सोहणियां ने उन्हां नूं फड़ावां, औरतां नूं फड़ावां, उन्हां दरख्तां दी सेवा संभाल कर सकदियां ने। पिछले साल जिला पटियाला दे विच असी बाबा जी बुलाया सी ते 20 पिंडां दे विच मुहिम रंभी सी। उस वक्त तकरीबन 1000 दे करीब दरख्त सी उन्हां पिंडां च लगाए सी इन्हां बाबा जी दे रहिनुमाई दे विच उन्हां नूं जीआं कैंप विच पहुंचा। सारे श्रोतिआं मैं फतेह जी साहब को चाहना वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। पिछले साल भी पंजाब प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड वालों साडे कॉलेज में इहोजिहा समागम किया गया सी। इस बार फिर जिहड़ा है ये माण सानू बख्शिया गया। इसका कारण यह भी है कि खडूर साहब एक इहोजिही पवित्र जगह इतिहासक जगह है जिन्हों अठ गुरु साहबान ने चरण पा के धरती को शोभ प्राप्त करवाई। और इतों ही बाबा सेवा सिंह जी की मार्फत जोड़ा है वातावरण को बचाने का जो सुनेहा दिता जा रहा है। दो सुनेहे इतों बड़े उभरते रूप में बाबा जी वालों दिते जा रहे हैं। एक सुनेहा है विद्या के चानण का, दूजा सुनेहा है वातावरण को साफ सुथरा रखने का। यह बड़ी समय की लोड़ है, साडा देश ते पंजाब बहुत सारिया समस्यावों लंघ रहा जूझ रहा है। और उन्होंने तो एक प्रमुख समस्या जी वो वातावरण की सांभ संभाल की भी है, जिदे बारे बाबा जी जिहड़ा है वो बहुत यतनशील आ इलाके के लोगों सारे पंजाब के बाहर के लोगों भी जोड़ के वातावरण साफ सुथरा बनाने जिहड़ा आ अहम योगदान पा रहे हैं। और अंतरराष्ट्रीय पद्धर से बाबा जी की इस केंद्र जी पछाण है। तो मैं ज़्यादा समा ना लेता हुआ क्योंकि समागम कुछ जरा लेट चल रहा, तो इस समय साढ़े दरम्यान हाजिर हुए ने समागम के मुख्य मेहमान सरदार मनदीप सिंह छतवाल जी IAS जो कि चेयरमैन ने पंजाब प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के। और इन्हों की अगवाई में जरा है ये जरा कंट्रोल बोर्ड है प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड है अच्छी सेध दे रहा और बड़ा ही एजुकेट कर रहा लोगों को जो जरा है इस खेत्र में चंगी उम्मीदा जीडिया आ रही। और अच्छा अभी ओजोन परत सुरक्षा दिवस मना रहे हैं तो
ਇਹ ਬੜੀ ਸਮੇਂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਤਾਵਰਨ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਜੀ ਬਰਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਛਿੜਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੀ ਆ। ਔਰ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਵੇਲਾ ਵੀ ਆ, ਹਰਿਦੁਆਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬੜਾ ਰਸ਼ ਆ, ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਵਿੱਚ